एक बिल्ली का बेटा बीमार हो जाता है। उसके पापा उसे अस्पताल ले जाते हैं। इलाज के बाद बेटा उठकर बोलता है, पापा भूख लगी है। पापा बाजार से मोमोज लाते हैं। वहीं दूसरे बेड पर एक लड़का चिकन खा रहा होता है। यह देखकर पापा सोचते हैं कि मेरा बेटा भी खाए। फिर वो बहुत मेहनत करके पैसे जमा करते हैं और आखिरकार अपने बेटे के लिए चिकन खरीद लाते हैं, जिसे देखकर बेटा बहुत खुश हो जाता है।